राजधानी दिल्ली में आज हुई मूसलाधार बारिश ने जहां भीषण गर्मी से राहत दिलाई, वहीं शहर की रफ्तार पर पूरी तरह से ब्रेक लगा दिया है, जिससे आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। सुबह से जारी झमाझम बारिश के कारण मिंटो रोड, धौला कुआं, आईटीओ और गुरुग्राम एक्सप्रेसवे जैसे प्रमुख इलाकों में जलभराव की स्थिति गंभीर हो गई है, जिसके चलते गाड़ियों के पहिए थम गए हैं। सड़कों पर घुटनों तक भरे पानी के बीच फंसे वाहन चालकों को रेंगने पर मजबूर होना पड़ रहा है और कई जगहों पर तो 2 से 3 किलोमीटर लंबा ट्रैफिक जाम देखने को मिल रहा है। दफ्तर जाने वाले लोगों और स्कूली बच्चों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि जलभराव के कारण कई बसें और ऑटो बीच रास्ते में ही खराब हो गए हैं। जल निकासी की व्यवस्था फेल होने की वजह से निचले इलाकों के घरों में भी पानी घुसने की खबरें सामने आ रही हैं, जिसने प्रशासन के दावों की पोल खोल दी है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए चेतावनी दी है कि बारिश का सिलसिला अभी थमेगा नहीं, जिससे स्थिति और भी विकट हो सकती है।